top 10 private B schools in India. Our focus is on cutting edge domain knowledge and benchmarking with world-class businesses. BidTech, excellence with values. बहादुर जी आराम से समझाओगे, आराम से मारा एक बार कह दो, खुद ही रोक दे रहे हैं। बाहर निकलना, चलिए कोई भी बाहर निकलो वहाँ से। जल्दी आ, जल्दी नीचे मानेंगे, नीचे उतर जा, नीचे उतरने में चोर है, चोर है, चोर है, चोर है, जो हमसे टकराएगा हम किसान एकता जिंदाबाद, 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 जिंदाबाद। जनरेटर बंद करो, जनरेटर है। मुआवजा अभी तक नहीं मिला है। हमें झूठी तसल्ली देकर जाते हैं 5% का, 64% का, हमें कुछ नहीं मिला। जब तक हम काम नहीं चलने देंगे, हमारी लठिया में इतना दम है कि हम सबको लुढ़का देंगे। हमारी पीड़ा आप अच्छी तरह जानते हैं। हमने ये निश्चित कर लिया है कि जो प्रशासन ने पॉलिसी बनाई है, वादा करो और काम चलने दो, वादा करो और काम चलने दो। ये बहकाने की पॉलिसी अब हम नहीं चलने देंगे। हम इन प्रोजेक्टों को सेक्टर 45 और आसपास के जो प्रोजेक्ट है, चाहे वो 3C का है या प्रतीक का है या किसी का भी है, 50-55 साइटों का काम तब तक कर दो।